फसल खरीदी केंद्रों पर अव्यवस्थाओं का अंबार लगा है। वहीं केंद्र प्रभारी और सर्वेयर किसानों से पैसा वसूली करने में लगे हैं। मानसून ने जहां दस्तक दे दी है तो वहीं केंद्रों में फसल खुले आसमान के नीचे पड़ी है। ऐसे में चना और मसूर खराब होने की स्थिति बन रही है। मानसून ने दस्तक दे दी है और देखा भी जा रहा है कि जिले में बरसात होने लगी है। इन सब के बीच अगर हम खरीदी केंद्रों की बात करें तो खरीदी केंद्रों पर अव्यवस्थाओं का अंबार लगा है। सहकारी समिति मर्यादित केंद्र भी ऐसे ही कुछ अव्यवस्थाओं की चपेट में है, जहां पर हजारों क्विंटल मसूर और चना खुले आसमान के नीचे पड़ा है। बरसात के मौसम में यह हजारों क्विंटल चना और मसूर खराब होने की कगार पर है। इतना ही नहीं, केंद्रों में तौल के नाम पर किसानों से पैसों की मांग भी की जा रही है। एक तरफ प्रदेश के मुखिया किसानों के लिए हमदर्दी जता रहे हैं तो वहीं खरीदी केंद्र के प्रभारियों द्वारा किसानों से पैसों की मांग भी की जा रही है। वहीं शासन स्तर पर सर्वेयर बनाए गए हैं, लेकिन यह सर्वेयर अनुभव के लिहाज से अज्ञानी है। ऐसे अज्ञानी सर्वेयर केंद्र में नियुक्त किए गए हैं जो अपना काम तो मात्र औपचारिकता के लिए ही कर रहे हैं। यह बात समझ से परे है कि जहां एक ओर प्रदेश की सरकार कृषि के क्षेत्र में किसानों को राहत देने जैसी कई लाभकारी योजनाएं चला रही है, तो वहीं किसानों को उनकी उपज का उचित दाम भी नहीं मिल पा रहा है। इसके साथ ही मंडी और केंद्रों पर अनाज खुला पड़ा है। मंडी और खरीदी केंद्र में हजारों क्विंटल चना और मसूर खुले में रखा है, जो अब इस मानसून के साथ ही खराब होने की कगार पर है। बहरहाल प्रदेश के मुखिया आज भले ही किसानों के प्रति हमदर्दी दिखा रहे हों, लेकिन उसी शासन की नाक के नीचे बैठे उन्हीं के ही नुमाइंदे किसानों को लूट रहे हैं। इतना ही नहीं, केंद्रों पर आने वाली फसलों की देखरेख भी नहीं कर पा रहे हैं। ऐसे में कहना लाजमी होगा कि किसानों के लिए चलाई जाने वाली योजनाएं नाम की हैं, जिनका लाभ किसानों को नहीं मिल पा रहा है और वह खुद को ठगा सा महसूस कर रहा है। SDN न्यूज के लिए राजू खान की रिपोर्ट।